शत्रु आशु विनाशाचार चैनल के माध्यम से मैं अपने सभी दर्शकों का और सभी प्रेमियों का बहुत हार्दिक स्वागत करता हूँ। प्रेमियों, आज हम आप लोगों को खांसी के संबंध में एक बहुत ही जबरदस्त जड़ी बूटी बताने वाले हैं। यह जड़ी बूटी हमारे आयुर्वेद का एक बहुत ही गुप्त भेद है। ये इतनी जल्दी कोई बताएगा नहीं, क्योंकि जो विशेष फार्मूले होते हैं वो YouTube पर या अपने चैनल पर लोग बहुत ही कम बताते हैं, लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूँ जिससे खांसी कितनी भी पुरानी हो, कितने भी दिनों से आ रही हो, कितनी ज्यादा आ रही हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। बिल्कुल खांसी का नामो निशान मिट जाएगा। और सबसे खास बात ये है, ये जड़ी बूटी आपको बिल्कुल ही निःशुल्क मिल जाएगी, एक भी पैसा आपका नहीं लगेगा। और प्रेमियों, एक बात और बताना चाहेंगे कि जब खांसी आती है तो इसका जो प्रभाव है फेफड़े पर बहुत ज्यादा पड़ता है। अगर ज्यादा दिन खांसी आ जाए तो फेफड़े इससे कमजोर भी हो जाते हैं। इसलिए खांसी है डेंजरस भी है, खतरनाक। इसलिए खांसी का उपाय तुरंत करना चाहिए। और अगर ज्यादा अंग्रेजी दवाई खाते हैं तो हमारे अंदर जो कफ बनता है वो भी अंदर सूख जाता है, जिससे और समस्या बढ़ जाती है। तो इसके लिए हम आपको एक जड़ी बूटी बताएंगे और आप उसका इस्तेमाल करिए। खांसी आपकी बिल्कुल हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। तो इसके लिए आपको एक आंवले का पेड़ तलाश करना है। आंवला जो इतने इतने बड़े गोल टाइप के होते हैं, ये दो क्वालिटियां होती हैं। एक छोटे आंवले होते हैं जिसे देसी कहा जाता है, और एक बड़े आंवले होते हैं। तो चाहे छोटे आंवले का पेड़ हो चाहे बड़े आंवले का पेड़ हो, तो एक पेड़ आप तलाश करिए, कोई भी एक आंवले का पेड़ हो, आंवला उसमें लगे होते हैं। और इस पेड़ की आप 250 ग्राम पत्ती ले लीजिए और पत्तियों को ला करके छाया में सुखाइए। सुखाने के बाद खूब सूख जाए तो उसको खूब कूट दीजिए, महीन कर दीजिए, पाउडर कर दीजिए, खूब महीन पाउडर कर दीजिए। और जितना पाउडर आपका उतनी ही मिश्री उसमें मिलाइए, और मिश्री मिला करके मिक्स करके और एक डिब्बे में भर के अब आपको करना क्या है, उस पाउडर को एक छोटा चम्मच सुबह हाथ लेना है जल के साथ, और एक छोटा चम्मच शाम को भोजन से पहले जल के साथ लेना। ये सुबह शाम आपको लगातार लेना। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे खांसी आपकी बिल्कुल ही ठीक। बहुत अच्छा फार्मूला है और इससे जबरदस्त फायदा होगा। और जब खांसी ठीक हो जाए आप, उसके बाद में भी आप थोड़ी देर तक इसका इस्तेमाल करते रहिए। दोबारा एक खांसी की शिकायत आपको नहीं। तो प्रेमियों, ये चैनल अगर हमारा आपको अच्छा लगा हो और हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो फिर हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब अवश्य कर लें और लाइक करें, ताकि हमारी अच्छी से अच्छी जानकारियाँ आपको सबसे पहले मिल जाएगी। प्रेमियों, हम अपने वीडियो को समाप्त करते हैं और समाप्त करने से पहले एक और रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, अगर आपको किसी भी बीमारी के संबंध में कोई देसी जड़ी बूटी की जानकारी प्राप्त करना हो तो आप हमारे पास कमेंट अवश्य करें। हम आपको अच्छी से अच्छी जड़ी बूटी बताने का भरकस प्रयास करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं हमारे दर्शक जितना भी हमारा यूट्यूब परिवार है स्वस्थ रहे, कल्याण।